रेगुलर साइज 6.5 cm मफिन कपकेक बेकिंग ट्रे 6 कैविटी नॉन स्टिक। चले मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाती हूँ। इस नॉन स्टिक ट्रे से आप बिल्कुल इजीली मफिन्स बना सकते हैं, कपकेक बना सकते हैं। आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है इसकी। और अगर हम बात करें इसकी साइज़ की तो इसकी जो लेंथ है वो है 26.5 cm और इसकी जो विड्थ है वो है 18.5 cm। और अगर हम बात करें इस कैविटी की साइज़ की तो इसकी जो साइज़ है वो है 6.5 cm और इसकी अगर डेप्थ की बात करें तो वो है 2.8 cm। थैंक यू।